अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप अच्छे होंगे। आज हम सीखेंगे छींक के वक्त की दुआ। तो चलिए शुरू करते हैं। जब हमें छींक आए तो ये दुआ पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरा हमारे जवाब में कहेगा यरहमकल्लाह, और हम उसके जवाब में कहेंगे यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालाकुम। दोस्तों, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।